पानी का बारिश तो हम सबने देखा है, लेकिन दुनिया में कई ऐसे जगह हैं जहां आसमानों से मछलियों की बारिश होती है। अटलांटिक महासागर के पास मौजूद होंडुरास शहर, जहां हर साल मछलियों की बारिश होती रहती है और वहां के लोग मछलियों को बड़े मजे से खाते हैं। वैज्ञानिकों के अनुसार इस तरह की घटनाएं समुद्र में उठने वाले बाउंडर के कारण होती है और ये बाउंडर पानी के साथ मछलियों को भी ऊपर लेकर चली जाती है। और जब भी बाउंडर की गति कम होती है तो मछलियाँ जमीन पे गिरने लगती है। और आपको जानकर आश्चर्य होगा कि ऐसी घटनाएं हमारे इंडिया में मुंबई और आंध्र प्रदेश के इलाकों में भी हो चुका है।